एवरीबॉडी, मैं हूँ डॉक्टर शायंतिका एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज मैं आपके लिए फिर से एक और होम्योपैथी मेडिसिन लेकर आई हूँ जिसका नाम है एंटीमोनियम टैटरिकम। तो लास्ट वीडियो में मैंने एंटीमोनियम क्रूडम के बारे में बताया था। तो अभी मैं उसी का ही एंटीमोनियम टैटरिकम के बारे में बताने वाली हूँ। हालांकि इनके जो मेंटल सिम्टम्स हैं सारे सेम होंगे, इसलिए मैं इस एंटीमोनियम टैटरिकम के टॉपिक में मैं मेंटल जनरल्स पे नहीं जाऊंगी। बिकॉज आपको अगर जानना है तो आप लास्ट वीडियो पे मेरे चेकआउट कर सकते हैं। एंटीमोनियम क्रूडम में मैंने एंटीमोनियम के जो पर्सन्स होते हैं उनके मेंटल जनरल्स के बारे में पूरे डिटेल्स बता रखा है। तो आप वहाँ चेक कर सकते हैं। तो यहाँ सिर्फ हम डिजीज सिम्टम के बारे में ही बात करेंगे। तो इनका जो कॉमन नेम है दैट इज टाटर एमिटिक। एंड इसका जो स्पेयर ऑफ एक्शन है, मतलब कि ये मेडिसिन कौन कौन से सिस्टम और ऑर्गन्स पे काम करता है। तो ये काम करता है फेस, माउथ, रेस्पिरेटरी सिस्टम एंड गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक्ट। तो चलिए अब हम इनके डिजीज सिम्टम पे चलते हैं। तो डिजीज सिम्टम में पहला अगर हम फेस के बारे में बात करेंगे तो इनका जो फेस है कभी पेल या फिर आइदर पेल रहता है, आइदर आप कभी कभी इनके ब्लूइशनेस भी रहते हैं इनके अपीयरेंस में फेस पे। एंड इनके जो स्वेटिंग होते हैं फेस में, तो वो एकदम ठंडे रहते हैं, बहुत कोल्ड स्वेट जिसको बोलते हैं वैसा रहता है। एंड देन हम माउथ पे चलते हैं। इनके जो टंग है, टंग के मिडिल वाला जो पोर्शन रहेगा वहां पे मिल्की वाइट वाले एकदम एक थिकनेस वाले कवर्ड होकर रहेंगे। एंड साइड एजेस जो है टंग में वो रेड रहेंगे, लेकिन बीच में वाइटिस रहते हैं और ड्राइनेस भी रहता है वहां पे। एंड एक और कीनोट है जो कि मैं अभी बताने वाली हूँ माउथ के अंदर। ये ऐसा है कि इनको क्रेविंग बहुत ज्यादा रहता है एप्पल। एप्पल खाने में इनको पसंद भी है और इनको क्रेविंग भी बहुत ज्यादा रहता है एप्पल के लिए। तो ये बहुत एक कैरेक्टरिस्टिक एंड कीनोट सिम्टम है एंटीमोनियम टैटरिकम के। देन ये हो गए माउथ के बारे में। देन हम अगर गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक्ट पे चलेंगे तो उसमें ऐसा है कि इनको वॉमिटिंग के टेंडेंसी रहते हैं। बहुत ज़्यादा ड्राउजीनेस, वीकनेस वाले बहुत ज़्यादा इनको फील होता है ऐसा। एंड इवन कभी कभी इनको डायरिया के केसेस भी देखने को मिलते हैं एंटीमोनियम टैटरिकम पे। एंड तो ये हो गया गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक्ट के बारे में। देन हम अगर रेस्पिरेटरी सिस्टम पे चलेंगे तो वहाँ ऐसा है कि डिज्निया के सिम्टम मिलेंगे जो कि डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग बोला जाता है। देन हम निमोनिया के केस भी बोल सकते हैं इसमें होता है, जो कि एंटीमोनियम टैटरिकम बहुत अच्छा काम करता है। देन कफ रहते हैं, स्पेशली इन चिल्ड्रन में आपको ज़्यादातर मिलेंगे, एडल्ट में भी रहते हैं। और इनके जो कफ है इसमें ऐसा है कि इनके जो ब्रोंकाई है, रेस्पिरेटरी सिस्टम में जो ब्रोंकाई रहते हैं वहाँ इनके म्यूकस के एक्यूमुलेशन बहुत ज़्यादा रहता है। तो जिसके वजह से कफ होता है और पेशेंट को ऐसा फील होगा कि इनको ऐसा फील होता है कि लाइक इनको इनका जो ब्रोंकाई के अंदर जो म्यूकस है वो बाहर निकलेंगे, एक्सपेक्टोरेट ये करना चाहते हैं। इनको ऐसा लगेगा कि लार्ज क्वांटिटी ऑफ एक्सपेक्टोरेशंस होंगे म्यूकस के, बट जब वो एक्सपेक्टोरेशन करने जाते हैं तब उनको तब कुछ भी म्यूकस बाहर नहीं आते। तो ये जो सिम्टम है ये बहुत कैरेक्टरिस्टिक एंड कीनोट सिम्टम है एंटीमोनियम टैटरिकम के रेस्पिरेटरी सिस्टम के सिम्टम्स। तो ये थे हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में। तो फ्रेंड्स अभी हमारे ये कंप्लीट हो गया है हमारे एंटीमोनियम टैटरिकम के डिजीज सिम्टम्स के बारे में। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही है। हम मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो पे एक नया टॉपिक लेकर के। तब तक के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक यू एंड कीप लर्निंग।